विजय जी फिर गए हैं गांव में, तो हम लोग सोचे कि थोड़ा बैर खा लेते हैं। बैर जा रहेंगे, वो बैर खाएंगे इसमें। ए मारो गिरा। अरे अरे सब सुहेगा जी, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो कैसे सब उम्मीद कर समझते हो फ्रेंड। तो फ्रेंड कल तो तिलक चढ़ गया, अभी मैं तिलक का ब्लॉग भी नहीं डालूँ। मैं अभी मैं आया हूँ इधर खस्सी पार्टी के लिए, क्योंकि हम लोग का भतवान में खस्सी भी आता है, खस्सी पार्टी। रितेश भी आया है इधर, राज जी हैं मेरे बहनों ही हैं, छोट वाले बहनों हैं। इधर भतीजा है, एक तो चचेरा भाई है। हेलो करो, हेलो हाय। हम लोग सब अभी इधर आए हैं, आपका देहात तरफ आए हैं खस्सी के लिए। गांव में मजा कर रहे हैं हम लोग, गांव में एंजॉय कर रहे हैं। शादी ब्याह में ही होता है। अभी देखिए खेत तरफ पूरा खस्सी चल रहा है। देखते हैं इन लोग से बात करके, देखते हैं इन लोग क्या रेट है, देता है कि नहीं खस्सी। और जीजा जी उधर से आ रहे हैं, जीजा जी भी साथ ही में थे, उस तरफ बाइक से गए थे खोजने के लिए। देखते हैं किसका है? पता चलता है कि नहीं खस्सी। बहुत ढूंढना पड़ता है, जल्दी मिलता नहीं है ना रे भाई। नहीं, गांव में सब नहीं मिलता है। जल्दी मिलता नहीं है खस्सी। देख रहे हैं पूरा खस्सी चल रहा है, बट यार इन लोग बेचेगा कि नहीं बेचेगा पता नहीं। आ तो गए इन लोग के पास। ए पूछो रे, शादी में दोनों लगेगा हमको, खस्सी और पाठी दोनों चाहिए। हाँ दो चाहिए हमको, खस्सी पाठी। सामने देख लीजिए, वहाँ सामने। कहाँ पर है? देखिए ना, वो है, वो दोनों जो चल रहा है। ए जी जी, ये देखिए दोनों बोल रहे हैं, खस्सी पाठी दोनों बांधा हुआ है। ठीक है, हाँ साइज में तो लग रहा है ठीक। छोड़ दो, उतना बहुत होगा, देख लेगा होने वाला। 10,000 बोरा है दोनों का, पाठी का 4,000, खस्सी का आपका 6,000 रुपया, दोनों को मिलाकर 10,000 रुपया। बहुत महंगा बता रहा है। देखते कहीं और पता करते हैं। अभी तो देहात तरफ आए हैं तो मिल ही जाएगा इधर उधर, शाम तो हो ही जाएगा हम लोग का ना। हो देखते हैं, लेकिन भीड़ लगा दिया गाड़ी के पास। तो विजय जी फिर गए हैं गांव में, तो हम लोग सोचे कि थोड़ा बैर खा लेते हैं। बैर जा रहेंगे, वो बैर खाएंगे इसमें। ए मारो गिरा। अरे अरे सब लाल लाल बैर है यार, क्या बात है। देख रहे हैं लाल लाल बैर है। झारखंड पूछ के खाते हैं। हाँ बिहार है, अरे बिहार है, झारखंड है। वो नदिया पार झारखंड है। हाँ हाँ हाँ। और मीठा है बैर यार, मीठा बैर है यार। बताओ, हमने इतना दूरी बैर खाए आ जाए चंदरगढ़ से। बैर तो खा लिए, अब जाके बैठते हैं गाड़ी में। जीजा जी गए तो खस्सी पता करने के लिए, पता नहीं कब आते हैं। ए आ गए जीजा जी। ए चल बाबू चल, आ गए जीजा जी। जाते हैं, देखते हैं बात हुआ कि नहीं हुआ, वही देखना है यार। खस्सी तो मिला नहीं, जीजा जी फिर भी देहात में गए, हमको बोले कि आप जाइए घर, हम देखते हैं फिर उसके बाद कॉल करेंगे। ये छोटे बुनोई साहब हैं, राज जी, हम लोग जा रहे हैं यार। एक गांव के सब लड़की लोग हैं, मतलब देहात के। तो पढ़ा लिखा है यार। अभी जा रहे हैं फिलहाल घर, और वीडियो को यहीं करते समाप्त ना। बोल ऐसे कैसे हो जा रहा जी, समझना कैसे? काम तो हुआ नहीं हिमाचल, काम तो हुआ नहीं तो क्या करें। अब कल आएंगे हम लोग वापस रिटर्न। अब कल आएंगे, देखेंगे। अभी जिया जी रुके, अभी पता कर रहे हैं। अब देखते हैं मिलता है तो ठीक, ना तो फिर देखा जाएगा फिर कल। तू साउंड कम कर ले। हाँ साउंड कम किया। और ठीक है, वीडियो को यहीं करते समाप्त। और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट भी करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।